सो डॉक्टर्स, हार्ट साउंड सुनने के लिए जो 5 ऑस्कल्टेटिंग पॉइंट्स रहते हैं उससे हम याद करेंगे एक निमोनिक के साथ, जो कि है ए पैट मंकी। ए से होता है एओटिक एरिया, जो कि प्रेजेंट रहता है सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में राइट साइड ऑफ स्टर्नम। यहाँ लेफ्ट में आ जाते हैं पी। पी से आता है पल्मोनरी एरिया, जो कि प्रेजेंट रहता है सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में लेकिन लेफ्ट साइड ऑफ स्टर्नम। नेक्स्ट ई, दैट इज अप्स पॉइंट, तो ये रहता है थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस में लेफ्ट बॉर्डर ऑफ स्टर्नम में। ठीक है, फिर आता है टी, जहाँ पे हम ट्राइकस्पिड वॉल का साउंड सुनते हैं और इसे हम ट्राइकस्पिड एरिया कहते हैं, तो ये प्रेजेंट रहता है फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में लेफ्ट साइड ऑफ स्टर्नम। फिफ्थ इज मंकी का एम, मिट्रल वॉल, जो कि रहता है फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस इन मिड क्लेविकुलर लाइन। ओके, तो ये निमोनिक आपको याद रखना है, ए पैट मंकी, जिससे आप 5 ऑस्कल्टेटिंग पॉइंट्स हमेशा याद रखेंगे। थैंक यू।